मानवाधिकार विषय के प्रति कितनी जागरूक हैं, कितनी संवेदनशील हैं। मे आई रिक्वेस्ट द ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी टू काइंडली एड्रेस द ऑगस्ट गैदरिंग। जोरदार तालियों से स्वागत करें माननीय राष्ट्रपति महोदया का। एक्टिंग चेयरपर्सन नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन श्रीमती विजया भारती सायनी जी, मिस्टर शम्बी सर्फ यूएन रेसिडेंट कोऑर्डिनेटर इन इंडिया, द मेंबर्स एंड ऑफिशियल बेयरर्स ऑफ द कमीशन श्री भरतलाल सेक्रेटरी जनरल एनएचआरसी, द चेयरपर्सन एंड रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ द स्टेट्स, Distinguished guests, ladies and gentlemen, I am happy to be here with you all on the occasion of Human Rights Day, a day of profound significance of humanity. On this occasion, I extend my heartfelt appreciation to the fellow citizens whose belief in equality, justice, liberty, and fraternity is the cornerstone of our democratic ethos. It is a day to remember the institutions that strive to protect and promote the rights of the most vulnerable sections of society. The National Human Rights Commission, the State Human Rights Commissions, various other commissions, the judiciary, and other key stakeholders have worked tirelessly to be the voice of the voiceless. I compliment them for their steadfast commitment and untiring work towards ensuring human rights for all. Today, as we reflect on the ideas enshrined in the Universal Declaration of Human Rights adopted on this day in 1948, we reaffirm our collective resolve to contribute to building a world where justice and human dignity are the bedrock of society. India today stands as a shining example where great initiatives are being taken by the government for poverty alleviation, eradication of hunger by providing free food to underprivileged, and offering equal opportunities to youth to realize their dreams. India, with its civilizational heritage spanning over 5,000 years, has long upheld values of empathy, compassion, and the interconnectedness of individuals within a harmonious community. Based on these values, institutions such as the NHRC and SHRCs, along with civil society, human rights defenders, special rapporteurs, and special monitors, have been working to ensure the protection of human rights for all. I commend the proactive role played by the NHRC in addressing violations, raising awareness, and recommending policy changes to uphold the rights of the marginalized. It also given me immense pleasure to receive the first copies of three significant publications, Nayi Dishaen, the NHRC English Journal, and a Compendium of its advisories. These publications reflect the Commission's dedication to advancing human rights discourse and fostering greater awareness. देवी और स्वजन, भारत अपने सभी नागरिकों को नागरिक और राजनीतिक अधिकार सुनिश्चित करने के दृढ़ता से संकल्पबद्ध है। देश में होने वाले आम चुनाव समाज के सभी वर्गों के लोगों द्वारा स्वतंत्र और निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित करने की इस प्रतिबद्धता को प्रतिबिंबित करती है। सरकार सभी के लिए आवास, स्वच्छ पेयजल, बेहतर स्वच्छता, बिजली, रसोई गैस और वित्तीय सेवाओं से लेकर स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा तक कई सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक अधिकारों की गारंटी भी देती है। यह उल्लेखनीय है कि बुनियादी आवश्यकताओं के प्रावधान को अधिकारियों के रूप में देखा जाता है।
इस नई सोच का एक बेहतरीन उदाहरण है स्वच्छ भारत मिशन, जो स्वच्छता को एक बुनियादी अधिकार के रूप में मैं देखता हूँ। इस वर्ष 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस पर भारत ने एक अभियान शुरू किया, हमारा शौचालय हमारा सम्मान। ये अभियान आज समाप्त हो रहा है। इस अभियान में स्वच्छता और मानवीकरण के बीच संबंध पर जोर दिया गया है। इस अभियान में इस बात पर बल दिया गया है कि सुरक्षित शौचालयों तक पहुंच, निजता, सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए खासकर महिलाओं और लड़कियों के लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016, मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम 2017 और ट्रांसजेंडर व्यक्ति का अधिनियम 2019 जैसे प्रगतिशील कानून कमजोर समुदायों का सशक्त बनाने और उन्हें सम्मान का जीवन जीने में सक्षम बनाने के हमारे दृष्टिकोण को दर्शाते हैं। मैं LGBTQ समुदाय के सदस्यों, कुष्ठ रोगों से प्रभावित व्यक्तियों, भिखारियों, यौनकर्मियों और हाथ से मेला ढोने वाले सहित छोटे और अधिक कमजोर समूहों के कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए NHRC द्वारा उठाए गए सक्रिय उपायों की भी सराहना करती हूँ। लेडीज एंड जेंटलमैन, एज वी प्रोग्रेस इनटू द फ्यूचर वी आर कन्फ्रंटेड विथ इमर्जिंग चैलेंजेस। साइबर क्राइम्स एंड क्लाइमेट चेंज आर न्यू थ्रेट्स टू ह्यूमन राइट्स। द डिजिटल एरा, while transformative, has brought with it complex issues such as cyberbullying, deepfake, privacy concerns and spread of misinformation. These challenges underscore the importance of fostering a safe, secure and equitable digital environment that protects the rights and dignity of every individual. The Information Technology Act of 2000, the IT Rules 2021 and the Digital Personal Data Protection Act 2023 address the challenges of privacy in the digital age, balancing technological advancement with individual rights. Artificial intelligence has now entered our day-to-day life, solving many problems and creating several new ones too. The human rights discourse so far has been centered on the human agency, that is, the violator is assumed to be a human being who would have a range of human emotions such as compassion and guilt. With AI, however, the culprit could be a non-human but intelligent agent. I leave the matter for you to ponder often. The case of climate change too forces us to review the human rights thinking at the global level. Polluters of a different place and a different era are affecting the lives of people in another place and another period. India, as the voice of Global South, has rightly taken up the leadership in climate action. The government's initiatives, such as the 2022 Energy Conservation Bill, the Green Credit Initiatives and the Lifestyle for Environment or Life Movement are clear demonstration of India's commitment to building a clean and green planet for future generations. Deviyon aur Sojon, वर्ष 2022 तक भारत में बुजुर्गों की जनसंख्या लगभग 15 करोड़ थी और वर्ष 2050 तक इसके 35 करोड़ तक पहुंचने का अनुमान है। वृद्ध लोगों की अमूल्य अंतर्दृष्टि और जीवन अनुभव ऐसे संपत्ति है जो हमारे समुदाय को समृद्ध बनाती है। हमें उनके सामने आने वाले महत्वपूर्ण चुनौतियों का समाधान निकालना चाहिए, जिसमें गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवा, वित्तीय सुरक्षा, सुरक्षा और सामाजिक समावेशन तक पहुंच शामिल है। ये जरूरी है कि हम ऐसे नीतियां बनाएं और कदम उठाएं जो उनकी गरिमा को बनाए रखें और उनका कल्याण सुनिश्चित करें, उन्हें हमारे समाज के मूल्यवान सदस्यों के रूप में पूर्ण जीवन जीने के लिए सशक्त बनाएं। हाल के वर्षों में मानसिक स्वास्थ्य, विशेषकर हमारे बच्चों और युवाओं के लिए एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन गया है। मुझे ये जानकर खुशी हुई है कि
एनएचआरसी ने इस मुद्दों की गंभीरता को पहचाना है। मैं सभी हितधारकों से अपील करती हूं कि वे हमारे बच्चों और युवाओं के प्रभावित करने वाले तनाव को कम करने के लिए पर्याप्त उपाय शुरू करें। बढ़ती गिग इकोनॉमी गिग वर्कर्स के मानसिक स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव न डाले, इस बात को सुनिश्चित करने का आग्रह मैं उद्योग और व्यापार जगत में अग्रणी लोगों से कहती हूं। जो भी हम नए आर्थिक मॉडल अपनाते हैं, हम ये सुनिश्चित करना चाहिए कि सभी व्यक्तियों खासकर असुरक्षित क्षेत्र के लोगों का कल्याण हमारी प्राथमिकता बनी रहे। हम सभी को मानसिक बीमारी से जुड़े किसी भी कलंक को दूर करने, जागरूकता पैदा करने और जरूरतमंद लोगों की सराहना करने की दिशा में काम करना चाहिए। इस मानवाधिकार दिवस पर दूसरों के कल्याण के लिए आपकी अटूट प्रतिबद्धता, समर्पण और सेवा के लिए मैं आप सभी को बधाई देती हूँ। आइए हम सब न्याय, समानता और गरिमा के मूल्यों के प्रति अपनी सामूहिक प्रतिबद्धता को नवीनीकृत करें और जो हमारे राष्ट्र की परिभाषित कर रहा है। अपने समय की चुनौतियों का सामना करते हुए हमें प्रत्येक व्यक्ति के मौलिक अधिकारों को बनाए रखना चाहिए और यह सुनिश्चित करना चाहिए कि कोई भी पीछे ना छूटे। एक साथ निरंतर प्रयास और एकजुटता के माध्यम से हम एक ऐसे भविष्य का निर्माण कर सकते हैं जिसमें हर व्यक्ति उम्र, पृष्ठभूमि या परिस्थिति की चिंता किए बिना सम्मान, अवसर और पूर्णता का जीवन जीने के लिए सशक्त रहे। धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद। जय भारत।